अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। पिछली वीडियो में मैंने आपको रिले और सर्किट का बताया था, अब इसका प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। तो मेरे पास ये एक रिले, ये एक नॉर्मल क्लोज स्विच, ये ऑन स्विच, ये ऑफ स्विच, जिस तरह डायग्राम के मुताबिक मैंने बनाया था। और ये 24 वोल्ट की मैं सप्लाई लेकर आया जी। सबसे पहले डायग्राम के मुताबिक हम बनाते हैं। ये 24 वोल्ट की तार है, ये सप्लाई की 24 वोल्ट वाली तार है और ये 0 वोल्ट है। और इस पर हम मीटर की पॉजिटिव प्रोब और इधर नेगेटिव प्रोब लगाएंगे तो हमें 24 वोल्ट मिलेंगे। ये प्लस वोल्ट आ रहे हैं नॉर्मल क्लोज बटन पे, ऑफ बटन पे, और वो लगा हुआ है नॉर्मल क्लोज। तो ये देखें, ये मैंने कॉमन पे और ये नॉर्मल क्लोज पे लगा दिया है बटन। तार, एक तार ये लगा दी, एक तार नॉर्मल क्लोज पे लगा दी, क्यों उसके ऊपर लिखा होगा कॉमन कौन सी है, नॉर्मल क्लोज कौन सी है। और उसके बाद उसका जो दूसरा सिरा वो सीधा ऑन बटन के एक टर्मिनल पे जा रहा है। तो ये इसके एक टर्मिनल पे चला गया कॉमन पे। अब उसके बाद जो दूसरा सिरा है ऑन बटन का वो सीधा रिले के कोयल पे चला गया। और ये देखें, ये सीधी तार रिले के कोयल पे चला गया। और रिले का कोयल जो है वो ऊपर डायग्राम दी होती है, जिस तरह मैंने ये ऊपर से उतार दिया ताकि नज़र आ सके कि रिले किस तरह मूव होती है। तो 13 और 14 नंबर इस बेस पे लिखा होगा, इस पे भी 13 और 14 नंबर है। 13 मैंने ज़ीरो बनाई है और 14 पॉजिटिव। अब इसके रिले के 4 कॉन्टैक्ट हैं, तो आप चारों में से कोई भी 2 इस्तेमाल कर सकते हैं, 3 कर सकते हैं, और एक वक्त में 4 चीज़ें ऑपरेट करवा सकते हैं। ठीक, अब मैं इसको चलाऊंगा तो आपको नज़र आएगा। ये मैंने बटन दबाया और ये रिले ऑन हुई। मैंने जैसे ही छोड़ा ऑफ हो गई। और मैंने रिले होल्ड सर्किट बनाना चाह रहा हूँ। मेरा मकसद ये है कि अगर मैं इस बटन को दबाऊँ तो ये रिले ऑन ही रहे, छोड़ भी दूँ तो ऑन ही रहे जब तक मैं ऑफ बटन ना दबा दूँ। लेकिन ये पहले ही ऑन हो रही है। अब मैं इसको दिखाता हूँ कि किस तरह मैं इसको होल्ड करवाऊँगा। इसको रिले होल्ड सर्किट कहते हैं। ठीक, अब मैं इस सर्किट को आए, ये ऑन बटन उसके पैरेलल में इस रिले का एक कॉन्टैक्ट यूज़ किया हुआ है और ये रिले कुछ इस तरह से है। ठीक, इसके 4 कॉन्टैक्ट हैं। आप चाहें तो इस कॉन्टैक्ट को 24 वोल्ट के लिए प्रयोग करवाने, इसको 48 वोल्ट डीसी के लिए प्रयोग करवाने, इसको 110 के लिए ऑपरेट करवा लें, यूज़ कर लें 110 के लिए। इन चारों कॉन्टैक्ट आपस में कोई लिंक नहीं है, हर लिंक एक दूसरे से अलग है ये कॉन्टैक्ट। ठीक, अब मैं इस कॉन्टैक्ट को यूज़ करूँगा क्योंकि सर्किट के मुताबिक ऑन बटन के पैरेलल में ये कॉन्टैक्ट लगे हुए हैं। नॉर्मल ओपन, नॉर्मल क्लोज नहीं, 1 और 9 नॉर्मल क्लोज हैं। ठीक, अब 9 कॉमन है रिले की और 5 नॉर्मल ओपन। तो मैं अब इस 2 कॉन्टैक्ट को इसके पैरेलल में लगाऊंगा। अब मैं दिखाता हूँ किस तरह लगेगा। तो ये मैंने सर्किट के मुताबिक इस ऑन बटन के पैरेलल में इस रिले का कॉन्टैक्ट लगाया। तो 9 नंबर इसकी कॉमन थी, 9 नंबर मैंने ये इस कॉमन पे लगाया बटन की। और जो 5 नंबर है, 5 नंबर नॉर्मल ओपन, मैंने नॉर्मल ओपन कॉन्टैक्ट यूज़ किया क्योंकि ये इसमें रिले होल्ड सर्किट में ये रिक्वायरमेंट है। तो 5 नंबर जो तार थी वो ये है, ये मैंने लगाई इसके दूसरे कॉन्टैक्ट पे, ये यहाँ पे। अब मैं ये ऑन बटन करता हूँ, आप देखिएगा ये एलईडी ऑन होगी, ये रिले ऑन होगी। अब ये उस वक्त तक ऑन रहेगी जब तक मैं ऑफ बटन ना दबा दूँ। ये ऑफ किया तो ये ऑफ हो गई। अब
एक कॉन्टैक्ट मैंने यूज़ कर लिया है इनमें ये। अब 3 मेरे पास स्पेयर है। अब मैं चाहूँ तो यहाँ से 200 वोल्ट का कोई लोड लगा लूँ या कंट्रोलर की कोई कंट्रोलर लगा लूँ, लेकिन आपस में इनका कोई लिंक नहीं है। अब ये मैं इस कॉन्टैक्ट को मैं आपको 200 वोल्ट पे स्विच करवा कर दिखाता हूँ। अब होगा ये कि ये मैंने ऑन किया, ये मैकेनिकली ये मूव भी हुई रिले। अब इसके साथ मैं दूसरे कॉन्टैक्ट को लोड के तौर पर इस्तेमाल करता हूँ।